Well, hello guys, welcome back to Be Expert. You are watching the most important and the most easy chapter जिसका नाम है द माई चाइल्डहुड। बेसिकली इस चैप्टर में हम लोग डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की चाइल्डहुड के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का कब बर्थ हुआ था, क्या क्या उन्होंने अपने चाइल्डहुड में किया था, ठीक है, बहुत सारी ऐसी इंपॉर्टेंट चीजें हैं। सो वी आर गोइंग टू स्टार्ट फ्रॉम द चैप्टर नंबर 6 ऑफ इंग्लिश बिहाइव क्लास 9th माई चाइल्डहुड। सो बेसिकली जो आपका ये पूरा चैप्टर है ये हमें डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की जो ऑटोबायोग्राफी थी, वो जो बुक थी, उसका एक छोटा सा एक्सट्रैक्ट है। अब वो बुक का नाम आप लोगों को याद रखना है, ठीक है, विंग्स ऑफ फायर। तो ये हमारे एपीजे अब्दुल कलाम की एक छोटी सी बुक, मतलब छोटी सी नहीं, पूरी ऑटोबायोग्राफी थी, जिसमें से हमें छोटा सा एक्सट्रैक्ट निकाल के दिया गया है उनके चाइल्डहुड का। ठीक है, सो अब आप सभी लोग जानते होंगे कि चाइल्डहुड की जो शुरुआत होती है वो कब होती है, जब हम लोग पैदा होते हैं। सो आपको सबसे पहले क्या चीज़ ध्यान रखनी है, वो ये है हमारे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का जो बर्थ है वो रामेश्वरम में हुआ था, और जो रामेश्वरम है ये मद्रास का एक छोटा सा आइलैंड है। ठीक है, जब वो 8 साल के थे ना, तब अप्रॉक्स जब वो 8 ईयर्स के थे तो उनका जो है सेकेंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो गई थी। वो बहुत छोटे से बच्चे थे, उनको ज़्यादा कुछ नहीं पता था कि ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर क्या है क्या नहीं हो रहा है। बस उनको छोटा सा चेंज नोटिस हुआ था, वो ये था कि जितने भी जो उनके एरिया में जो ट्रेन आती थी रामेश्वरम में, वो ट्रेन कैंसिल कर दी गई थी, और जो है लोग उसमें से न्यूज़पेपर के बंडल्स निकाल के फेंक रहे हैं। ठीक है, एक और चीज़ जो उन्होंने नोटिस की थी वो ये हुआ था कि एकदम से मार्केट में इमली के जो बीज होते हैं ना, सो वो जो इमली के बीज होते हैं ना, उनका ना एकदम से प्राइस बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गया था। तो अब एपीजे अब्दुल कलाम क्या करते थे, वो फटाफट से जाते थे मार्केट में, मतलब पहले अपने इमली के बीज उठा के उन्हें एकदम से कंबाइन करके रखते थे, कुछ कलेक्शन हो जाती थी उनके पास, और उसके बाद वो मार्केट जाते थे उन्हें सेल करने के लिए। और उस टाइम पे जितना भी वो पूरा काम चल रहा था, इमली के बीज उठाना, ठीक है, उसके बाद उनको मार्केट में सेल करना, तो दिन का एक आना कमा लेते थे। इस टाइम पे एक आने की वैल्यू बहुत ज़्यादा थी। और उसके अलावा जब वहाँ पे ट्रेन आनी बंद हो गई तो जितने भी न्यूज़पेपर के बंडल्स हैं ना, वो जो उनके बाहर उठा के फेंके जा रहे थे, तो उनके जो कज़न थे जिनका नाम था शमसुद्दीन, तो जो शमसुद्दीन जी थे, वो क्या करते थे, वो न्यूज़पेपर को सेल करते थे, यानी कि बेचते थे। तो एकदम से न्यूज़पेपर की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी और एक ब्रेकिंग न्यूज़ मार्केट में चल रही थी अबाउट वर्ल्ड वॉर। तो उस टाइम पे उन्हें एक हेल्पिंग हैंड की रिक्वायरमेंट थी, तो एपीजे अब्दुल कलाम पहुंच गए उनकी हेल्प करने, और वहाँ से उन्हें मिली थी उनकी फर्स्ट सैलरी। और फर्स्ट सैलरी कैसे मिली थी, क्योंकि उन्होंने न्यूज़पेपर्स को सेल किया था। ठीक है, उसके बाद अब बारी आती है उनकी कुछ क्वालिटीज़ की। क्या कुछ चीज़ें थी जो उन्होंने अपने पेरेंट्स से इनहेरिट की थी, यानी कि उनके पेरेंट्स से उन्होंने सीखी थी। सबसे पहले उनके जो फादर थे वो बहुत ही स्ट्रिक्ट नेचर के थे। अब स्ट्रिक्ट नेचर के किस टाइप से थे, मतलब उनको जो जो चीज़ की रिक्वायरमेंट लगती थी, जो एक प्रॉपर लाइफ के लिए रिक्वायर्ड है, वो सिर्फ और सिर्फ उन्हीं चीज़ों पे पैसे इन्वेस्ट करते थे। ठीक है, अगर किसी चीज़ की रिक्वायरमेंट नहीं है तो वो उनको नहीं दी जाती थी। सेम हमारे अब्दुल कलाम जी भी उनसे यही चीज़ सीखते हैं। उनके जो फादर थे वो बहुत ही ज़्यादा डिसिप्लिन थे, ठीक है, और उनकी जो मदर थी वो बहुत ज़्यादा काइंड हार्टेड नेचर की थी। मतलब जितने उनके घर के मेंबर्स थे ना, उससे ज़्यादा तो वो बाहर वाले लोगों को खाना खिलाती थी। ठीक है, सो एपीजे अब्दुल कलाम का जो बचपन था वो पूरी तरीके से एकदम जितनी भी उनको रिक्वायरमेंट होनी चाहिए थी, जितनी भी चीज़ें चाहिए होती है एक प्रॉपर लाइफस्टाइल के लिए, वो सारी चीज़ें उनके पास थी। जो भी एक्स्ट्रा चीज़ होती है उनके पास ऐसी कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं थी जिन चीज़ों की, वो उनके पास नहीं थी। उनके पास प्रॉपर खाने के लिए जो है चीज़ें थी, शेल्टर था, पहनने के लिए अच्छे खासे कपड़े थे, और प्रॉपर मेडिसिन फैसिलिटीज़ भी उनके फादर ने प्रोवाइड की थी। ठीक है, तो यही सारी क्वालिटीज़ जो है हमारे एपीजे अब्दुल कलाम ने गेन की थी अपने पेरेंट्स से। अब बात ये आती है उनके फ्रेंड्स की। तो हमारे जो एपीजे अब्दुल कलाम थे, उनके चाइल्डहुड के 3 फ्रेंड्स थे। ठीक है, सबसे पहले थे हमारे रामनाथ शास्त्री, अरविंद, ठीक है, एंड एट लास्ट शिव प्रकाश सेन। ठीक है, तो जो हमारे तीनों एपीजे अब्दुल कलाम के जो है फ्रेंड्स से आप देख सकते हो, नाम से पता चल रहा है कि प्रॉपर हिंदू ब्राह्मण फैमिली से थे। और हमारे एपीजे अब्दुल कलाम क्या थे, मुस्लिम थे। ठीक है, तो एपीजे अब्दुल कलाम को बचपन से ये चीज़ सिखाई गई थी कि कोई भी जो है कास्ट डिस्क्रिमिनेशन आपको नहीं करना है, और वो जो है इस चीज़ के बहुत ज़्यादा खिलाफ थे। ठीक है, इसलिए उनके जितने भी फ्रेंड्स थे वो हिंदू ब्राह्मण फैमिली से थे, और इन तीनों की फैमिली को भी कोई ऐसा इश्यूज़ नहीं थे एपीजे अब्दुल कलाम से दोस्ती रखने पे। ओके, उसके बाद उनके जो ग्रैंड मदर हैं, एपीजे अब्दुल कलाम की ग्रैंड मदर्स है, और उनके जो तीनों फ्रेंड्स थे उनकी ग्रैंड मदर्स या फिर मम्मी जो है उनको
उनकी दादी जी और उनकी मम्मा उन्हें ना जो लेट नाइट बेड स्टोरीज होती है उनके सोने से पहले जो मम्मी और दादी लोग कहानियाँ सुनाते थे, जब उनकी जो दादी जी थी वो जब उन्हें कहानियाँ सुनाती थी ना, तो वो उन लोगों को दोनों ही टाइप की कहानियाँ सुनाती थी। एक तो रामायण की कहानी सुनाती थी और दूसरा प्रॉफिट जी की कहानी सुनाती थी। प्रॉफिट जो है, अगर आपको नहीं पता तो मुस्लिम लीडर थे, ठीक है, उनकी कहानी स्टोरी सुनाई जाती थी। उसके बाद इन्होंने एक इंसिडेंट शेयर किया है, जब वो क्लास 5th में थे एलिमेंट्री स्कूल में, तो उनके एक साइंस टीचर थी जो न्यूली अपॉइंट हुई थी, ठीक है। जैसे ही उन्होंने देखा कि एपीजे अब्दुल कलाम एक मुस्लिम होकर एक ब्राह्मण के साथ बैठे, तो उनको ये बात बिल्कुल भी ठीक नहीं लगी और उन्होंने फटाफट से एपीजे अब्दुल कलाम को उठाया और पीछे भेज दिया। और वो बैठे किसके साथ थे? रामनाथन के साथ, ठीक है। अब ये चीज़ एपीजे अब्दुल कलाम को आज भी याद है कि जब उनकी टीचर ने उनको उठा के पीछे भेज दिया था, ठीक है, कि आप लास्ट बेंच पे जाके बैठिए, यू आर अ मुस्लिम, तो उस टाइम उनके फ्रेंड की आंखों में आंसू थे, ठीक। इससे पता चल रहा है कि जो स्टूडेंट्स थे ना, मतलब जो हमारे जो चारों दोस्त थे, इनकी आंखों मतलब इनके अंदर ना कोई भी भेदभाव नहीं था, हिंदू मुस्लिम टाइप्स कुछ भी नहीं था, ठीक है। उसके बाद जो है, अब जो हमारे उनका जो रामनाथन जी थे, उनके जो फादर थे, वो हमारे रामेश्वर में एक बहुत बड़ा जो जो द फेमस टेम्पल था उसके प्रीस्ट थे, यानी कि सबसे हायर लेवल वाले पुजारी जी थे, ठीक है। तो उन्होंने अपने पापा को जाके उन्होंने शिकायत की और उसके बाद जो साइंस टीचर को उन्होंने बहुत ज़्यादा डांटा। उन्होंने ये बोला कि आप मतलब छोटे छोटे बच्चों के अंदर ये कैसा भेदभाव डाल रहे हो, ठीक है। आज तक उन्होंने ना तो कभी भेदभाव किया है और ना ही आगे कभी करेंगे। या अब आपको एपीजे अब्दुल कलाम से रिटर्न में सॉरी बोलना होगा, और अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो चुपचाप हमारे आइलैंड से चले जाइए। हमें ऐसी किसी भी टीचर की रिक्वायरमेंट नहीं है जो बच्चों को भेदभाव करना सिखाए। तो जो टीचर थे उनको बहुत ही ज़्यादा अपनी गलती का एहसास हो गया था, शी वॉज वेरी वेरी रिग्रेट। और उसके बाद उन्होंने जो है एपीजे अब्दुल कलाम से माफ़ी मांगी, और उनका जो रिग्रेट था, उनका जो चेंज था, वो बहुत ही ज़्यादा ईजिली नोटिसेबल था उनके बिहेवियर से। उसके बाद देखिए, यहाँ तक तो हो गई थी हमारी स्कूल की, यानी कि जो साइंस टीचर वाली स्टोरी थी। उसके बाद जो अब हमारे एपीजे अब्दुल कलाम के एक और टीचर थे जिनका नाम था शिवा सुब्रमणी अय्यर। अब देखिए, हमारे जो एपीजे अब्दुल कलाम थे वो और प्लस उनके जो फ्रेंड्स थे, उनकी फैमिली में जो है कास्ट डिस्क्रिमिनेशन नहीं था, बट उनके एरिया में बहुत ज़्यादा कास्ट डिस्क्रिमिनेशन था। तो जो हमारे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के टीचर थे वो इस चीज़ के बिल्कुल खिलाफ थे, मतलब ही डोंट वांट एनी जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, ठीक है। तो वो चाहते थे कि धीरे धीरे जो ये सोसाइटी ऐसे जेंडर डिस्क्रिमिनेशन पूरी तरह से गायब हो जाए। तो उसके बाद उन्होंने क्या किया, एक दिन एपीजे अब्दुल कलाम को अपने घर डिनर पे इनवाइट किया। अब जो इनकी वाइफ थी वो बहुत ही ज़्यादा मतलब एकदम से कहते ना कि मतलब हिंदू परिवर्ती वाली की, नहीं मैं कैसे किसी मुस्लिम को अपने किचन के अंदर बैठ के खाना खाने दूंगी, मैं उसे कैसे जो है खाना परोसूंगी। बट उन्होंने साफ साफ मना कर दिया कि मैं इसे खाना नहीं खिलाऊंगी, आपको खिलाना तो आप खिला दो। तो जो है हमारे टीचर हैं, उन्होंने जो है एपीजे अब्दुल कलाम को उन्होंने खाना खिलाया, और उसके बाद जब वो जा रहे थे ना एपीजे अब्दुल कलाम, तो उनको बोला कि आप ना अगले हफ्ते दोबारा आना। अब आज बहुत ज़्यादा इंसल्ट हो गई है, ठीक है, उनकी वाइफ ने खाना देने के लिए मना कर दिया, और उसके बाद जो हमारे टीचर है वो फिर से बोल रहे कि तुम दोबारा खाना खाने के लिए आइएगा। तो उस टाइम उसके जो टीचर है वो उसे समझाते हैं कि अगर आपको इस देश में जो है चेंजेस लाने हैं, हर एक चीज़ आप सोसाइटी को बेटर बनाना चाहते हो, तो आपको छोटी छोटी प्रॉब्लम्स जो है फेस करनी पड़ेंगी। और मेरे को पूरा विश्वास है कि एक दिन तुम इतने काबिल बन जाओगे कि क्या होगा, तुम बड़े बड़े अमीर अमीर और बड़े बड़े ओहदेदार लोगों के साथ बैठोगे, ठीक है। तो इस इंसिडेंट हुआ था। अब जो है हमारे एपीजे अब्दुल कलाम साहब, जैसे उनके टीचर ने बोल दिया कि नेक्स्ट वीक फिर से खाना खाने के लिए आना, तो फिर से खाना खाने के लिए चले जाते हैं। और उस टाइम वो नोटिस करते हैं कि जो हमारी टीचर की वाइफ है वो उन्हें खुद प्यार से अंदर लेके जाती हैं किचन में, उन्हें बैठा के खाना खिलाती हैं, ठीक है। और जब वो रियलाइज करते हैं कि ऐसा क्या हो गया था, मतलब लास्ट टाइम तो ये मुझे कुछ खिला भी नहीं रही थी, अपने किचन तक में एंट्री नहीं दे रही थी, और आज जो है वो हमें खाना खिलाने के लिए तैयार हो गई हैं। तो उसे याद आता है कि जब वो लास्ट टाइम, यानी कि जब वो लास्ट टाइम टीचर के यहाँ आए थे तो वो खाना खा रहा था, तो उस टाइम उसकी जो वाइफ थी वो बहुत ही ज़्यादा केयरफुली जो हमारे एपीजे अब्दुल कलाम को नोटिस करी थी। और वो क्या नोटिस करी थी, वो कैसे खा रहे हैं, ठीक है, क्या उनको खाना खाने का तरीका है, कैसे उन्होंने अपने हैंड वॉश किए थे, और उसके बाद कैसे जो है वो अपना क्लीन एरिया करके गए थे। तो उस चीज़ से वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस हो गई थी, और उनकी जो इनर फीलिंग्स थी कि मुस्लिम जो है वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते हैं, तो वो वाली फीलिंग जो है वो चली गई थी, ठीक है। उसके बाद जो है इसी सारी काम में चल रहा था, तो हमारा जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर है वो बिल्कुल खत्म हो गया था। अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म होने के बाद हमारे एपीजे अब्दुल कलाम जी ने अपने फादर से और मदर से रिक्वेस्ट की कि मेरे को हायर स्टडीज़ करनी है, ठीक है, और मैं हायर एजुकेशन के लिए रामनाथपुरम जाना चाहता हूँ। उसके जो फादर थे वो उसकी इस बात को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट कर रहे थे, और उन्होंने उसे परमिशन दे दी। बट आप जानते हो ना, एक माँ जो होती है वो अपने बच्चे को अपने आप से दूर कैसे कर सकती है। तो उसकी जो मदर थी वो इसके खिलाफ थी, वो नहीं चाहती थी। तो उसके बाद उनके फादर ने उनकी
मम्मी को समझाया, और आज भी जो एपीजे अब्दुल कलाम है उनके दिमाग में ये बात है कि उसके पापा के वर्ड्स क्या थे। उसके पापा ने बोला था कि उसका कोई घर नहीं होता, वो हमेशा सूरज के चारों तरफ चक्कर काटता रहता है। तो वैसे ये तुम्हारे बच्चे हैं, ये हमेशा तुम्हारे चारों तरफ रहेंगे, बट इनका कोई घर नहीं है। ये जो भी करना चाहते हैं ये अपने और अपने देश के लिए करेंगे। सो आपको इस चीज़ में रुकावट नहीं बनना चाहिए। सो ये थी हमारी माई चाइल्डहुड वाले चैप्टर की स्टोरी। ये जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने यहाँ पे लिखे हैं आप लोगों को अपनी नोटबुक में लिखने हैं, या अगर आपने लेक्चर के स्टार्टिंग में पॉज करके लिख लिया है तो वेल एंड गुड, नहीं तो अभी लिख लीजिए, ज़्यादा देर नहीं हुई है, ठीक है। So that's all from my side. I hope you enjoyed this lecture, and if you do so, please hit the like button. Do share it with all your friends, those who are in class 9th और even class 10th वालों को भी कर देना, क्योंकि हम आपको पता है बी एक्सपर्ट पे क्लास 10th का भी प्रॉपर स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराया जाता है, ठीक है। अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए कीप स्टडिंग हार्ड, स्टे पॉजिटिव, कीप योर हेल्थ फिट, keep yourself fit and healthy, and do not trouble your parents. Thank you.